भाई साहब, आज मैं आप लोगों को मैसी फर्ग्यूसन कंपनी के टॉप 3 बेस्ट मॉडल के ट्रैक्टर बताने वाला हूं, जिसमें से भाई नंबर 3 पर आता है हमारा मैसी फर्ग्यूसन 241 DI, जो कि भाई काफ़ी बेस्ट ट्रैक्टर है। तो नंबर 2 पर आता है हमारा मैसी फर्ग्यूसन का 245 DI, और ये भी भाई काफ़ी बेस्ट ट्रैक्टर है। और अगर आप नंबर 1 पर रहना चाहते हो और महाकाल के सच्चे वक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री महाकाल लिख देना, और हम लोग सनातनी हैं तो जय श्री राम भी लिख देना। तो भाई नंबर 1 पर आता है हमारा मैसी फर्ग्यूसन का 1035 DI, जो कि भाई काफ़ी बेस्ट ट्रैक्टर है।